नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक चोपड़ा, आप देख रहे हैं सिटी हलचल। नंगल के शिवालिक एवेन्यू में रहने वाले साल्टी अग्निहोत्री की बेटी कनिका अग्निहोत्री विभिन्न दिक्कतों का सामना करते हुए आखिर यूक्रेन से सुरक्षित वापस अपने घर आ ही गई। बेशक इस दौरान उसे कई परेशानियों का सामना तो करना पड़ा, वहीं बॉर्डर तक पहुँचने में ही उसके $500 खर्च हो गए। फिलहाल अंकिता के घर खुशी का माहौल है और आसपास के लोग परिजनों को बधाई देने पहुँच रहे हैं और परिजन भी बधाई देने वालों का मुँह मीठा करवाने से पीछे नहीं रहे। सिटी हलचल से बात करते अंकिता ने कहा कि विभिन्न समस्याओं से जूझते हुए और 4 दिनों का सफर गाड़ी में और लगभग 30 किलोमीटर पैदल चलते हुए पोलैंड बॉर्डर पहुंची, लेकिन वहां उससे अच्छा व्यवहार नहीं किया गया और पोलैंड पहुंचने पर उसे रोमानिया जाने को कहा गया, जो पोलैंड से 700 किलोमीटर दूर था, और रोमानिया बॉर्डर पहुँचने पर उससे अच्छा व्यवहार हुआ और उसे भारत आने में मदद की गयी। सुने क्या कहा सिटी हलचल से बात करते अंकिता ने। कनिका अग्निहोत्री मेडिसिन MBBS 2016। मैं हर साल वेकेशन चाहती हाँ वापस, एंड मैं लास्ट टाइम भी जून जुलाई चाहिए एंड सितंबर च वापस यूक्रेन गई थी। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਯੂਕਰੇਨ ਅਤੇ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ 'ਚ ਬਾਹਰ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਉੱਥੇ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ। ਮਤਲਬ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਯੂਕਰੇਨ 'ਚ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲਾਈਕ ਇੰਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੂਡੈਂਟਸ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇਹੀ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਵਾਰ ਖਤਮ ਹੋਏ ਅਤੇ ਪੀਸ ਮੇਨਟੇਨ ਰਹੇ ਉੱਥੇ, ਐਂਡ ਬਸ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਫਸੇ ਸੀਗੇ ਬਾਹਰ ਦੌਰਾਨ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚੇ ਆਪਣਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ। ਅਸੀਂ ਲਾਈਕ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟ 3-4 ਦਿਨ ਟਰੈਵਲ ਕੀਤਾ, ਪੂਰੀ ਸਟਰਗਲ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸਿਟੀ ਤੋਂ ਬਾਰਡਰ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੱਦਾਂ ਟੈਕਸੀਸ ਨੇ ਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਨੂੰ ਲਾਤਾ ਸੀਗਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੈਦਲ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਫਿਰ ਮਨਾ ਕਰਤਾ ਕਿ ਲਾਈਕ ਯੂ ਕਾਂਟ ਗੋ ਦੇਅਰ ਇਨ ਦਾ, ਲਾਈਕ ਯੂ ਕਾਂਟ ਕ੍ਰੋਸ ਦ ਬਾਰਡਰ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਬਾਰਡਰ 'ਚ ਗਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬਾਰਡਰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਆਰਮੀ, ਯੂਕਰੇਨੀਅਨਸ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪੂਰੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਨ ਲਈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰੋਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੰਬੈਸੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਅੰਬੈਸੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੋਲੈਂਡ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਪੋਲੈਂਡ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, -7 degrees 'ਚ ਹਿਊਮੀਲੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸੋ ਅੰਬੈਸੀ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਵਾਰ ਉੱਥੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਸੀ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ, ਡਰ ਰਹੇ ਸੀ? ਪਹਿਲੇ ਬਾਰਡਰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੈਨੀ ਮੈਡੀਕੀ ਬਾਰਡਰ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਆਲਮੋਸਟ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡੀਅਨਸ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਹਜੇ ਵੀ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਈਏ ਇੱਥੋਂ, ਬਿਕੋਜ਼ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਦਾ ਖਰਚਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ $500 ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਆ ਫਿਲਹਾਲ, ਸਿਰਫ ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਲਈ। ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੈਨੀ ਬਾਰਡਰ ਜਾਣਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਵੀਵ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਬਾਰਡਰ ਲਈ ਟਰੈਵਲ ਕਰਨਾ, ਬਹੁਤ ਪੈਸੇ ਵੇਸਟ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਖਾਰਕਿਵ ਔਰ ਸੁੰਮੀ 'ਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਿਕਲਣ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਸਕਣ। ਫੂਡ ਵਗੈਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਦੌਰਾਨ? ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਮੈਗਜ਼ੀਨਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸ਼ੋਪਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਆਪਣਾ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪੋਲੈਂਡ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੰਬੈਸੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਲਈ ਵੀ। ਤੇ ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਪੂਰੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰੋਸ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਲੈਂਡ 'ਚ ਅੰਬੈਸੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ। ਯੂਕਰੇਨ 'ਚ ਵਾਪਸੀ ਲਈ ਖੁਦ ਸਟਰਗਲ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ? ਪੂਰੀ 100% ਇਵੈਕੂਏਸ਼ਨ ਵਾਲੀ, ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੀ ਸਟਰਗਲ ਹਰ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਖੁਸ਼ ਹੋ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਜਸਟ ਆਪਣੀ ਸਟਰਗਲ ਕਰੋ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਦੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਜੇ ਜਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਟੈਕਸੀ ਕਰਕੇ, ਬੱਸ ਕਰਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲਵੀਵ ਤੱਕ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਾ ਸਕੋ। ਈਸਟਰਨ ਸਿਟੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਖਾਰਕਿਵ ਔਰ ਸੁੰਮੀ, ਉੱਥੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਸੇ ਆ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੁਸੀਂ
लवीव तक पहुंच जाओगे देन निकलना ईजी है उतों. सो जस्ट अपनी हेल्प मंगो ताकि तुसी उतों बाहर निकल सको बिकॉज उत्थे इस टाइम बहुत बुरा हाल है खारकीवर सुमे च. एक सोशल मीडिया ते चल रहा सीगा कि वी इंडिया दा झंडा लगाओ ते हेल्प नहीं आदा कुछ नहीं है लाइक इंडिया दा झंडा ला के तुसी बाहर निकल सको ऐदा कुछ नहीं है. इंडिया दा झंडा ला के तुसी थानू अंबेसी रिसीव कर सकदी है पोलैंड ते. यूक्रेनियन आर्मी दा कोई ऐदा दी हो नहीं है सिंपथी कि तुसी इंडियंस हो ते थानू कट देना ऐदा कुछ नहीं है. इस मौके पर अंकिता की छोटी बहन निकिता ने कहा कि भारत सरकार द्वारा जो हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं वह मात्र दिखावे के लिए हैं और हेल्पलाइन नंबरों पर अगर कोई फोन करता है तो अक्सर तो वहाँ कोई फोन उठाता नहीं. अगर कोई उठा भी लेता है तो आधी अधूरी जानकारी ही मिलती है जिससे परेशानी और बढ़ जाती है. सुने क्या कहा सिटी हलचल से बात करते अंकिता की छोटी बहन निकिता अग्निहोत्री ने. मेरा नाम निकिता अग्निहोत्री है ते मैं इन्हां दी छोटी सिस्टर आ कनिका दी. ते मैं अपने कॉलेज तो 25 तारीख नूं इधर आई सी. असीं बहुत टेंशन सीगे कि बच्चा साडा फसया हुआ है वॉर जोन चल रहा है किद्दां वापस आऊगा. फिर मैं उस दिन सारे सोशल मीडिया ते सर्च किया कि केड़े नंबर है असीं कित्थे हेल्प लई मंग सकते हैं. फिर साढ़े को तीन नंबर सी MEA दे दैट इज़ मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स. फिर असी उन्होंने कॉल किया पहले तो कोई चुकता ही नहीं है सब तो पहली गल. जब चुकनगे फिर मैं उन्होंने कहा कि साडा बच्चा थोड़ी एडवाइजरी कड़न ते पोलैंड बॉर्डर ते जा रहा है वो पुजन आला है. तो उन्होंने 30 किलोमीटर हूँ पैदल का सफर उन्होंने टैक्सी छड़ती है क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक सीगा. फिर वो पैदल जा रहे से उत्थे मैं उन्होंने कॉल किया कि बॉर्डर खुला है कि बच्चा नू कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी. वो कहते तुसी बच्चे नू कह दो कि पोलैंड ना जाए रोमानिया चल जाए. पोलैंड बॉर्डर ना हुनी सानू आया है कि ना वो बंद हो गया है. असी किया कि पहले ही बच्चा इन्नी दूरों आया है 1200 किलोमीटर इन्नी मुश्किल नाल इन्ने वो चल रहे क्राइसिस चल रहे इस वेले किद्दां क्रॉस करूगा वो. रोमानिया होर 700 किलोमीटर दूर है उन किद्दां जाना रोमानिया तक. मैं उन्होंने पूछा कहिंदे देखो इहदे च असीं तुहाडी कोई हैल्प नहीं कर सकते क्योंकि यूक्रेन दे अंदर इंडिया एम्बेसी कुछ नहीं कर सकती. तुसीं एक वारी बॉर्डर क्रॉस करा दो तुसीं रोमानिया भेज दो. असीं क्या हुण बच्चा किद्दां जाऊगा उहदे कोल पैसे हैगे तुसीं पहले दसो कि इन्ना पैसा खर्च करके उधर पुज्जा हुण किद्दां जाना रोमानिया तक. फिर वो कहिंदे असीं तां इही कह सकदे कि तुसीं उहनूं इह कह दो चलो कि स्टे कर ले उत्थे जिथे है ना उत्थे स्टे कर ले फिर अगे देखदे असीं की है. इह कोई आंसर नहीं सीगा इह कोई हैल्पलाइन तुहानूं इह इनफॉर्म नहीं करदी है कि तुसीं साडी की हैल्प कर रहे दस के बल्कि होर तुसीं सानूं डरा रहे हो कि हुण साडे बच्चे दा की होगा. फिर असी उन्हों क्या कहते असी फोन किया इनू. एक तो कम्युनिकेशन भी बहुत औखा सी इन्हों को बैटरी भी इन्नी लिमिटेड सी इन्हों के फोन डिस्चार्ज हो रहे थे. फिर असी इन्हों कॉल किया तो कहते कि सानू भी पता लग गया है कि यह वाला बॉर्डर बंद है. फिर भी इन्होंने इन्ने थके आ रहे थे 2-3 दिन तो सुते नहीं सके. फिर भी ये लोग गए बॉर्डर से जब देखा इंडियंस नाल चंगा व्यवहार नहीं हो रहा सी. वो कह रहे थे कि थोड़ी सरकार ने साडी हैल्प नहीं की असी थोड़ी हैल्प क्यों करन थानू क्यों असी क्रॉस कराइए. फिर बच्चों ने बहुत मुश्किल उत्थे की. फिर मैं कॉल किते सब तो पहले मैं कॉल किया हेल्पलाइन CM हेल्पलाइन नंबर से. उन्होंने सानू कहा कि बच्चे को चार चीज़ा होनी चाहिए कि उन्होंने को पासपोर्ट होना चाहिए वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट तो तीजा से इंडिया का फ्लैग होना चाहिए तो एक होर चीज़ सी US डॉलर होने चाहिए. उन्होंने कहा यह चार चीज़ा होनगियाँ तो थोड़े बच्चे जान देंगे यही इंडिया एम्बेसी की गल हुई है. बट बच्चों नहीं क्रॉस कर दे रहे फिर भी क्रॉस नहीं कर दे रहे. उस तो बाद असी बेसिकली साडा लाइक हिमाचल का वो है रेजिडेंस तो फिर मैं CM ऑफ हिमाचल नाल गल की. उन्होंने परसनली गल की है मेरे नाल. मैं उन्होंने प्रॉब्लम सारी दसी. उन्होंने कहा ये लो मेरा व्हाट्सएप नंबर तुसी मैं सारे डिटेल्स शेयर कर दो जो भी है इस बच्चे तो रिलेटेड. फिर उन्होंने कहा कि मैं एक्सटर्नल अफेयर्स गल करता है. उन्होंने एक्सटर्नल अफेयर्स गल की शाम तक आई डोंट नो की होया है की गल हुई है. बच्चे ने कहा कि तुसी उधरों वापस आके दूजे बॉर्डर से चल जाओ. बच्चे ने फिर अपना एक्सपेंडिचर करके गए है दूजे बॉर्डर से. उस बॉर्डर से जाके फिर उन्होंने क्रॉस कर दिता. अगे तो इंडियन एम्बेसी की उन्होंने पूरी हेल्प मिल गई पोलैंड बॉर्डर से. लोकल मैं सिर्फ सेम हेल्पलाइन ती की लाइक ऑफ पंजाब CM हेल्पलाइन ऑफ पंजाब उन्होंने मैं गल की. उन्होंने यही चार चीजा कही थी कि थोड़े बच्चे को चार चीजा आए तो फिर उन्होंने क्रॉस कर देंगे. उन्होंने को जिन्ना हो सकता सी उन्होंने बस यही किया. उन्होंने कहा इस तो बाद साडे कोल हजे इनफॉर्मेशन लाइक है नहीं पर उन्होंने कहा तुसी पहले ये कर लो कि थोड़े बच्चे को चारों चीज़ें फिर क्रॉस कर देंगे. बट इदा तो उस टाइम तक नहीं सीगा. बाद चो जब दूजे बॉर्डर भेजता फिर उत्थे ही क्रॉस होए पिछले बॉर्डर से नहीं होए से क्रॉस.
इस मौके पर वार्ड के पार्षद दीपक नंदा ने क्या कहा सिटी हलचल से बात करते जेबी ने। सब तो पहला तो मैं परिवार को बहुत बहुत बधाई देना कि इन्हों की बच्ची जी सही सलामत यूक्रेन तो वापस आ गई, क्योंकि युद्ध का माहौल बनया हुआ उ रशिया यूक्रेन की वार चल रही है, जबकि ये एक लड़की होने के नाते ये मैं बहादुर कुड़ी कहूँगा नंगल दी कि इन्हें अपना हौसला नहीं गवाया और पूरे कॉन्शियस हो के अपने फादर नाल लगातार टच च रही। इन्हें फादर ने भी इन्हों समय समय से हर एक चीज़ गाइड की। इन्हों फादर साहब का मैनू भी फोन आया सगा तो मैं भी उन्होंने सीएम हेल्पलाइन का रेफरेंस दिता कि उत्थे गल करो या इंडियन अंबैसी से। राणा साहब ना भी गल हुई सी राणा के पी जी ना, उन्होंने भी एक्सटर्नल अफेयर ऑफिस से फोन किया सगा कि मेरे हल्के दे बच्चे कुछ उत्थे फसे हुए है, तो उन्होंने भी उन्होंने यही एडवाइजरी की कि जिदा सीएम हेल्पलाइन नंबर तो इन्होंने मिले सगा कि तुहाड़े को तीन चार चीज़ा जिहड़ियां जरूरी होनी चाहिए है। लेकिन बच्चे की मैं हौसले की तारीफ करदा कि इन्हें अपना होशोवास ना खो के अपना सारा दिमाग लगा के सही तरीके ना एवैक्यूएट होकर आ गई, तो सानू बहुत खुशी है कि साड़ी बच्ची साडे घर सही सलामत आ गई। धन्यवाद। बता दें कि अंकिता यूक्रेन में MBBS की पढ़ाई करने गई थी और फिलहाल तो जिनके बच्चे सुकुशल घर आ गए हैं उनके घर में खुशी का माहौल है, लेकिन जिनके बच्चे अभी वहीं फंसे हुए हैं उन परिवारों की चिंताएं साफ देखी जा सकती है। सिटी हलचल के लिए नंगल से करण चोपड़ा की रिपोर्ट।